क्या पापा ने भेजा है? उन्होंने आपसे कहा है कि देख कर आओ मैं ठीक हूँ या नहीं। आप जाकर उनसे कह दीजिए। उनके कांटेक्ट करने या ना करने से मुझे फर्क नहीं पड़ता। वो मेरे लिए इस दुनिया में है ही नहीं, इसीलिए उनसे कुछ नहीं चाहिए। ये सारी चीजें मिस्टर सोन की होंगी है। मुझे अफसोस है वो इस दुनिया में नहीं रहे। वो आपके नाम छोड़कर गए हैं सॉन्ग गायो।